नमस्ते। जरा सा ठंड लगा या जरा सा भीग गए, सर्दी खांसी और बुखार। एक सरल सा अभ्यास और आपकी ये समस्या हमेशा के लिए हल हो जाएगी। करते हैं अभ्यास, इसको समझते हैं, ध्यान से देखेंगे, करेंगे लीन मुद्रा का अभ्यास। तो ध्यान से देखेंगे, 4 उंगलियों को इस प्रकार से फंसाएंगे, एक अंगूठा सीधा खड़ा इस प्रकार से दबाते हुए 5 मिनट तक आपने इसमें इस प्रकार से सुबह शाम आप बैठना शुरू करिए। जरा सा भीगते हैं, ठंड लगती है, ठंडी हवा चल गई और सर्दी खांसी बुखार हो गया, ये समस्या आपकी हमेशा के लिए हल हो जाएगी। 5-5 मिनट सुबह शाम अभ्यास में लीजिए और लाभ उठाइए। साथ ही वीडियो को लाइक करें, मुझे फॉलो कीजिए, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए। सबका मंगल हो।